वंदे मातरम विद्यार्थी मित्रों, गई काल आपणे स्वाध्याय 7.4 शुरू करेलू। स्वाध्याय 7.4 में आपणे 10 दाखला सुधी गणेला, बराबर। दरेक दाखलाओ छे ए सूत्र मुजब हता। सूत्र नंबर 12 થી 18 जे सूत्रों छे, 1/x² + s² - 1/x² - n² 1/√x² - n² 1/√x² + n² 1/√x² + n² 1/x√x² - s² આ 7 સૂત્રો છે એ મુજબના દાખલાઓ આપણે ગઈકાલે ગણેલા, બરાબર છે। તો આજે આગળ વધીએ મિત્રો, દાખલા નંબર 11, ઇન્ટિગ્રેશન 1/9x² + 6x + 5, લેખના સંબંધ દ્વિઘાત સમીકરણ છે। તો આમાં શું કરવાનું, છેદમાં જે પદ છે એને આપણે પૂર્ણવર્ગના સ્વરૂપમાં ફેરવવાનું। તો પૂર્ણવર્ગના સ્વરૂપમાં ફેરવવા માટે આપણે શું કરશું, તો કે અંતિમ પદ ઉમેરીને શું કરશું, બાદ કરશું મિત્રો। શું કરશું, અંતિમ પદ ઉમેરીને બાદ। તો અંતિમ પદનું સૂત્ર છે મિત્રો, મધ્યમ પદનો વર્ગ છેદમાં 4 × પ્રથમ પદ। અંતિમ પદ બરાબર, અમે તમને સૂત્રો લખાવેલા પણ છે, મધ્યમ પદનો વર્ગ છેદમાં 4 × પ્રથમ પદ, આ સૂત્ર છે। તો અંતિમ પદ બરાબર મધ્યમ પદનો વર્ગ છેદમાં 4 × પ્રથમ પદ, આ સૂત્ર મુજબ આમ આપણે અંતિમ પદ મેળવશું, પછી ઉમેરીને શું કરી નાખશું, બાદ કરી નાખશું। ઓકે, તો આનું અંતિમ પદ મેળવવાનું છે, તો મધ્યમ પદ આપણે સહગુણકો માત્ર ધ્યાનમાં લેવાના છે। મધ્યમ પદ અને પ્રથમ પદ એટલે માત્ર શું ધ્યાનમાં લેવાના છે, સહગુણકો। મધ્યમ પદનો સહગુણક અને પ્રથમ પદનો સહગુણક જ ધ્યાનમાં લેવાના છે મિત્રો। તો મધ્યમ પદ, તો મધ્યમ પદ અહીંયા શું છે, 6 છે, તો 6નો વર્ગ શું થાય મિત્રો, 36 થાય, છેદમાં 4 × પ્રથમ પદ। પ્રથમ પદ કેટલું છે, 9 છે મિત્રો, સહગુણક જ ધ્યાનમાં લેવાના છે, 9। તો 36 ના છેદમાં 4 ના 36 જ છે, એટલે કેટલો આવશે જવાબ, 1। તો આનું અંતિમ પદ શું આવે, હકીકતમાં 1 છે, 6 શું 5, તો 1 ઉમેરીને આપણે બાદ કરી નાખશું, બરાબર। જોજો, સોરી પહેલાં તો અહીંયા મેં તમને કીધું, x² નો સહગુણક આપણે 12 લેવો પડે, ખ્યાલ આવ્યો, મેં તમને આગળ પણ ગઈકાલે પણ કીધેલું। તો x² નો સહગુણક ક્યાં રહેવા દેવાનો નથી, તો પહેલાં તો x² નો સહગુણક ક્યાં લઈ લઈશું, 12 લઈ લઈશું, ખ્યાલ આવ્યો। તો x² નો સહગુણક કેટલો છે, 9, તો 9ને 12 લઈ લો, પછી આપણે આ વિધિ કરશું, ખ્યાલ આવ્યો। તો 1 ના છેદમાં, તો દરેકને 9 વડે ભાગવા પડશે, તો અહીંયા x² આવશે, અહીંયા શું આવશે મિત્રો, 6/9 × x + 5/9 dx, આ રીતે આવશે। ઓકે, હવે આનું અંતિમ પદ ઉમેરીને શું કરી નાખશું, બાદ। તો અંતિમ પદ એટલે મધ્યમ પદનો વર્ગ છેદમાં 4 × પ્રથમ પદ, તો 1/9 એમના એમ રહેશે, 1/x² + 6/9 × x, આ તો એમનો જ રહેવા દેવા છે, અંતિમ પદ ઉમેરીને બાદ। તો અંતિમ પદ એટલે મધ્યમ પદનો વર્ગ, તો મધ્યમ પદનો વર્ગ એટલે મધ્યમ પદ એટલે શું છે, 6/9 નો વર્ગ, જોજો મિત્રો, 6/9 નો વર્ગ છેદમાં 4 × પ્રથમ પદ એટલે 1 છે, 1નો વર્ગ તો 1 જ થાય, તો 6નો વર્ગ 36, 9નો વર્ગ 81, એ છેદમાં આવશે, × 4, ખ્યાલ આવે છે મિત્રો, 6નો વર્ગ 36, 9નો વર્ગ 81 છેદમાં આવશે, × 4, 4 નવા 36, 99 81, એટલે 1ના છેદમાં 9 આવ્યું અંતિમ પદ, શું આવ્યું મિત્રો, 1ના છેદમાં 9। તો 1ના છેદમાં 9 ઉમેરીને બાદ કરી નાખ્યા આપણે, જોજો, તો 1ના છેદમાં 9 - 1ના છેદમાં 9 + પહેલાંનું જે અંતિમ પદ હતું એ 5/9 dx, ખ્યાલ આવ્યો મિત્રો, જે અંતિમ પદ આવ્યું એ ઉમેરીને શું કરી નાખ્યું, બાદ કરી નાખ્યું, અને પહેલાંનું જે અંતિમ પદ હતું એમનું એમ, બરાબર, 1/9 એમના એમ, 1/, જોજો મિત્રો ધીમે ધીમે જઈએ, આ પૂર્ણવર્ગ પદાવલી થઈ ગઈ મિત્રો, એ પૂર્ણવર્ગ પદાવલી જ હોય, ખ્યાલ આવે, કારણ કે અંતિમ પદ પણ વર્ગમૂળ નીકળે એવું છે, પ્રથમ પદ પણ વર્ગમૂળ નીકળે એવું છે, વચ્ચે નિશાની પ્લસ છે, પ્લસ છે પ્લસ મૂકવાનું, માઇનસ હોય તો વચ્ચે માઇનસ મૂકવાનું, તો આ કોનો વર્ગ છે મિત્રો, x+, વચ્ચે પ્લસ છે એટલે પ્લસ, આ કોનું વર્ગમૂળ છે, 3નું, એટલે 1ના છેદમાં 3નો વર્ગ થઈ ગયો, આ x + 1/3² થઈ ગયો મિત્રો। હવે આ બંનેના છેદ સમાન છે, 5માંથી 1 જાય એટલે વધે, 4 વધે, 4/9 થશે, આનું સાદરૂપ શું આવશે, 4/9 આવશે મિત્રો, એટલે +4/9 dx, ખ્યાલ આવ્યો મિત્રો, 9 છેદમાં સેમ છે, 5માંથી 1 જાય તો કેટલા વધે, 4 4/9 dx। હવે બંનેના વર્ગના સ્વરૂપમાં લખી નાખીએ, તો 1/9 1/ પહેલો દાખલો છે, એટલે હું બહુ ધીમે ધીમે ગણાવું છું, x + 1/3 નો વર્ગ, આ કોનો વર્ગ છે, 2/3 નો વર્ગ છે મિત્રો, કોનો છે, 2/3 નો વર્ગ, એ વર્ગના સ્વરૂપમાં લખી જ નાખવાનો, ખ્યાલ આવ્યો। તો 1/x² + a² તો 1/x² + a² આનું સૂત્ર શું આવશે, 1/a tan−1x/a + c આવશે, શું આવશે, 1/a tan−1x/a + c,
तो वन बाय नाइन वन अपॉन ए एट अचल पर टू बाय थ्री टेन इनवर्स एक्स बाय एक्स प्लस वन बाय थ्री छेद में ए एट टू बाय थ्री प्लस सी सात रूप आप जो त्रण क्या जाए अंश में त्रण तेरी नौ त्रण दू छ वन बाय सिक्स थी जैसे शू थी जैसे वन बाय सिक्स टेन इन अँ पर त्रो लसा लीजिए थ्री एक्स प्लस वन अंश ने छेद में त्रण लसा उड़ी जैसे छेद में कितना वे टू प्लस सी ए आरो फाइनल जवाब मित्रों आ जाए ख्याल आए धारेला विकलन भागाकर में तब लखव है तारों विकलन वन थे कारण कि एक्स सौगुणक तो वन है आनु विकलन शू जीरो थे छेद में वन लखो ना लखो कोई फेर पड़े नहीं तो जो आ रीते मित्रों हमें दरेक दाखलाओ आवशे ख्याल आयो अंतिम पद उमेरी बात कारण कि आ त्रण त्रण पद आपेला है अत्यार सुधी दाखला गणा बे बेज पद था ख्याल आयो तो अँ त्रण त्रण पद आपेला है तो अंतिम पद उमेरी बात करवा अंतिम पद ए मध्यम पद ना वर्गछेद में चार गुणिया प्रथम पद मात्र सहगुणों को ध्यान में लेवाना है अंतिम पद मेळवानो वन बाय नाइन ए उमेरीने शू कर्युं बाद कर्युं पहला जो अंतिम पद एमनू एम आ पूर्णवर्ग पदावली थी गई आ एक्स वच्चे प्लस हो प्लस मूकवा माइनस हो तो माइनस मूकवा प्लस आ को वर्गमूल है वन बाय थ्री वर्ग तो वन बाय थ्री वर्ग और आ पांच पद एक फोर बाय नाइन आना वर्ग आस पर लख नाखो तो वन अपॉन एक्स नो वर्ग प्लस ए नो वर्ग तो वन अपॉन ए टेन इनवर्स एक्स बाय ए सूत्र मूक दीद एटो जवाब आ गया मित्रों आग दाखला नंबर बार जो इंटीग्रेशन फेर शू है मित्रों आवा आम आम वर्गमूल तो नहीं आम वर्गमूल है तो आम वर्गमूलवाड़ो सूत्र आप बने बदा सूत्रों अपनी पास अवेलेबल है मित्रों तो यहाँ एक्स सगुणक तो कहीं है नहीं बराबर है तो डायरेक्ट आप शूँ करशू अंतिम बंद उमरी ने बात करशू तो पहले आप आम आ रीते लखशू जो मित्रों वन अपॉन अंडर रूट माइनस कॉमन कर नाखी आ रीते लखी शक हवे आनु अंतिम पद उमरी ने शू करना बात करना तो अंतिम पद एटले मध्यम पद ना वर्ग छेद में चार गुणिया प्रथम पद तो मध्यम पद एटले एक्स ना सहगुणक और प्रथम पद एटले एक्स स्क्वेर ना सहगुणक तो मध्यम पद ना वर्ग छत्रीस छेद में चार गुणिया प्रथम पद एटले चार तो छत्रीस ना छेद में चार आवशे अहीं लखू छू मित्रों आ दाखला नंबर अगियार माटे हतो आ दाखला नंबर बार माटे मध्यम पद ना वर्ग एटले छ नो वर्ग छेद में एक चार गुणिया प्रथम पद चार एक चार छत्रीस ना छेद में चार के नौ आ अंतिम पद के नौ तो नौ उमरी ने बात करी नाखो जो जो मित्रों तो वन अपॉन अंडर रूट सेवन प्लस नाइन माइनस एक्स स्क्वेर प्लस सिक्स एक्स प्लस नाइन डीएक्स ख्याल आयो मित्रों नौ उमेर दीद ने बात करी ना ख्याल आयो कारण के अंतिम पद के नौ आयु पहला अंतिम पद एमन एम छ वन अपॉन अंडर रूट सात ने नौ के सोल थे तो सोल से को वर्ग है चार नो वर्ग है एक स्टेप सात ने नौ सोल वर्ग स्वरूप लखवा जाए सोल से को वर्ग है चार नो वर्ग आ को वर्गमूल है मित्रों आ को वर्ग है एम आ पहलू पद एक्स स्क्वेर वर्ग एट एक्स वच्चे निशा प्लस हो प्लस माइनस हो तो माइनस छेलू पद को वर्गमूल है त्रन त्रन वर्ग डी एक्स वन अपॉन अंडर रूट एक्स नो वर्ग माइनस ए नो वर्ग डी एक्स तो वन अपॉन अंडर रूट एक्स नो वर्ग माइनस सॉरी एक्स नो वर्ग एनो वर्ग माइनस एक्स नो वर्ग तो वन अपॉन अंडर रूट एनो वर्ग माइनस एक्स नो वर्ग मित्रों सूत्रों साइन इनवर्स एक्स बाय ए प्लस सी वन अपॉन अंडर रूट एनो वर्ग माइनस एक्स नो वर्ग माइनस एनो वर्ग होत तो लॉग मोड में एक्स प्लस अंडर रूट एक्स स्क्वेर माइनस एक्स स्क्वेर आवत अँ एनो वर्ग माइनस एक्स नो वर्ग है एट शू आए साइन इनवर्स एक्स बाय ए प्लस सी आूत्र साइन इनवर्स एक्स प्लस थ्री बाय ए एट फोर प्लस सी तो आ तमारो जवाब आवे छे मित्रों ख्याल आवे छे बहु ईजी दाखलाओ तमने आपेला छे बराबर छे अंतिम उमेरी ने बात करवानुं छे अंतिम पद एटले मध्यम पद नो वर्ग छेद में चार गुणिया प्रथम पद ओके तो तमने सूत्र आवडते तो दाखलाओ आवडशे ओके आगळ वधीए दाख नंबर 13 तरफ दाख नंबर 13 जोईए वन अपॉन अंडर रूट एक्स माइनस वन इंटू एक्स माइनस टू डीएक्स तो आम वाली शू करेलू छे अलग अलग भाग पड़ेल है बहुपदी ने अपने गुणाकार कर नाखसू बराबर है जो जो गुणाकार कर नाखे एट सीधू आ पद आ जाए वन अपॉन अंडर रूट गुणाकार कर नाखी एक्स स्क्वेर माइनस एक्स माइनस टू एक्स एट माइनस थ्री एक्स माइनस माइनस प्लस एक गुणिया बे एक्स आ पद आओ ख्याल आए तो एक्स स्क्वेर माइनस थ्री एक्स प्लस टू
तो आम पण एवुं करशो अंतिम पद में बात करशो तो अंतिम पद नुं शुं आवशे मित्रों मध्यम पद नो वर्ग छेद में चार गुणिया प्रथम पद तो मध्यम पद नो वर्ग त्रण नो वर्ग नौ थाय छेद में चार गुणिया प्रथम एटले चार एका चार थाय तो नौ ना छेद में चार आवशे शुं आवशे मित्रों आनुं अंतिम पद नौ ना छेद में चार तो नौ ना छेद में चार उमेरीने बात करी नाखशुं कारण के अहीं सहगुणक एक्स स्क्वेर नो कोई छे नहीं बराबर छे एक्स स्क्वेर माइनस थ्री एक्स प्लस नाइन बाय फोर आ नाइन बाय फोर करी ते मध्यम पद नो वर्ग नौ छेद में चार गुणिया प्रथम पद ए चार एका चार नाइन बाय फोर उमर ए बात करव पड़े और पेला अंतिम पद है ये लखव पड़ से प्लस टू डीएक्स धीमे धीमे सादरूप आप वन अपॉन अंडर रूट आ सीधो वर्ग पूर्ण वर्ग पदावली गोठवाई गई मित्रों आ शू गोठवाई गई पूर्ण वर्ग पदावली बने वर्ग में निकलता था आ कोनो वर्ग है एक्स नो वच्चे निशानी अँ माइनस है मित्रों माइनस आ कोनो वर्ग है नाइन बाय फोर एट थ्री बाय टू नो वर्ग है कोनो वर्ग है थ्री बाय टू नो वर्ग हवे अहीं लसा लई लो तो चार दू आठ केटला थाय मित्रों चार दू आठ माइनस नाइन प्लस एट तो माइनस नाइन प्लस एट एटले केटला थाय माइनस वन थाय केटला थाय माइनस वन तो अहीं आनुं सादरूप आपो तो माइनस वन बाय फोर आवशे सादरूप शुं आवशे मित्रों माइनस वन बाय फोर जो फरी थी चार दू आठ माइनस नाइन प्लस एट एट माइनस वन छेद में चार लसे तो माइनस वन बाय फोर आवशे आ रीते माइनस वन बाय फोर डीएक्स वर्ग स्वरूप में लखना क्या ने वन बाय टू वर्ग थी जैसे तो वन अपॉन अंडर रूट एक्स माइनस थ्री बाय टू वर्ग माइनस वन बाय टू वर्ग डीएक्स तो वन अपॉन अंडर रूट एक्स नो वर्ग माइनस ए नो वर्ग डीएक्स जो अलग है आ ए नो वर्ग माइनस एक्स नो वर्ग थू आ एक्स नो वर्ग माइनस ए नो वर्ग तो सूत्र शू हे लॉग मोड में एक्स प्लस अंडर रूट एक्स स्क्वेर माइनस ए स्क्वेर प्लस सी तो आ सूत्र आशे लॉग मोड में एक्स ए एक्स होते लॉग मोड में एक्स प्लस अंडर रूट एक्स नो वर्ग माइनस ए नो वर्ग तो आम मित्रों शू कराए आ बधु क्या अथवा तो अँ थी तो डायरेक्ट आ पद लखना खाए अंडर रूट एक्स नो वर्ग माइनस एक्स ए नो वर्ग एक्स नो वर्ग माइनस ए नो तो आयु क्या थी तो अँ डायरेक्ट आ पद लख नाखू छू एक्स स्क्वेर माइनस थ्री एक्स प्लस टू प्लस सी तो आ तमारो शू आई गयो जवाब मित्रों आई गयो ओके ख्याल आए थे तो टूंक में बेने गुणाकार करना पहले आ पद आयु तो आम सेम आज रीते मित्रों दाखला गणवाना है बधाए अंतिम बात मैंने बात करूँ ए सीधो आ द्विघात समीकरण गोठवाई एट के पूर्ण वर्ग पदावली गोठवाई जी वन अपॉन अंडर रूट एक्स नो वर्ग माइनस ए नो वर्ग तो वन अपॉन अंडर रूट एक्स नो वर्ग माइनस ए नो वन अपॉन सॉरी लॉग मोड में एक्स प्लस अंडर रूट एक्स नो वर्ग माइनस ए नो वर्ग अँ डायरेक्ट आ पद है तो क्या थी आयु आ लखू एना करता डायरेक्ट आ पद क्या थे वो अपने अँ मिलू तो सीधू जी लखने प्लस इला जवाब आए ख्याल आए सेम आज दाखिल है मित्रों जो तेरम दाखिल पंद्रह दाखिल अँ वन था अँ ए अँ टू है अँ बी है तो पेला बने गुणाकार कर नाखा गुणाकार कर पीछे अंतिम पद जो आए अंतिम पद उमरी शूँ कर नाखा बात तो मध्यम पद ना वर्ग छेद में चार गुणिया प्रथम पद तो यहाँ मध्यम पद शू आ मित्रों जो आ गुणाकार करो तो एक्स स्क्वेर माइनस ए प्लस बी इंटू एक्स थी जैसे अँ के बने एक वत्ता बे त्रण क्या तो अँ ए प्लस बी इंटू एक्स प्लस ए बी थी जैसे तो आंतिम पद शू आ त्रण वर्ग जो नौ तो अँ को वर्ग थे ए प्लस बी वर्ग और छेद में चार गुणिया ए प्लस बी बाय फोर एटले ए प्लस बी होल स्क्वेर बाय फोर उमरी ने शूँ करव पड़े बात करव पड़े ए प्लस बी होल स्क्वेर बाय फोर उमरी ने बात करो ए प्लस बी बाय टू होल स्क्वेर गोठवाई जैसे बराबर एट सीधू आ सेम आज दाखिल है मित्रों अँ ए बी है एक ने बी था ओके आग दाखला नंबर चौदह जुओ वन अपॉन अंडर रूट एक्स प्लस थ्री एक्स माइनस एक्स स्क्वेर सेम दाखिल मित्रों जुओ तो आम अंतिम पद उमरी बात करशु ख्याल आए हूँ तमने जरा हिंट आपी दऊँ छू अंतिम पद तो पहला तो आने आम लखशू आप एक प्रकार दाखलाओ है मित्रों बदा आम लखाए पे तो आने सेम आज दाखिल बारमो दाखिल दाखिल चौदमो आम लखाए माइनस कॉमन कर नाखा एक्स स्क्वेर माइनस थ्री एक्स माइनस माइनस प्लस तो वन अपॉन अंडर रूट एट माइनस सॉरी हवे आना अंतिम पद उमरी बात करशो तो अंतिम पद शू आवशे मित्रों मध्यम पद ना वर्ग त्रण नो वर्ग नौ छेद में चार गुणिया प्रथम पद एक छे चार एका चार तो नाइन बाय फोर अंतिम पद शू आयु नाइन बाय फोर उमरी ने बात कर नाखो प्लस नाइन बाय फोर
माइनस नाइन बाय फोर आ माइनस है मित्रों जुजो आ प्लस माइनस प्लस शू माइनस ए नाइन बाय फोर उड़ी जैसे ख्याल आयो आ चार अठा बत्रीस नौ एकतालीस वन अपॉन अंडर रूट चार अठा बत्रीस नौ एकतालीस एकतालीस छेद में चार माइनस आ कोनो वर्ग गोठवाजो एक्स वचन ईसानी माइनस अने आ कोनो वर्ग है थ्री बाय टू नो वर्ग इन टू डी एक्स ख्याल आए थे એટલે આને વર્ગના સ્વરૂપમાં લખા આને લખા અંડર રૂટ ફોર્ટી વન બાય ટુ હોલ સ્ક્વેર અને વન અપોન અંડર રૂટ એનો વર્ગ માઇનસ એક્સનો વર્ગ તો સેમ આ સૂત્ર સાઇન ઇનવર્સ એક્સ બાય એ પ્લસ સી ખ્યાલ આવ્યો તો આ અધૂરો દાખલો છે બરાબર ટૂંકમાં સૂત્ર જ મૂકવાનું છે અહીંયા વર્ગના સ્વરૂપમાં લખો પછી સૂત્ર મૂકજો એટલે તમારો શું આવે છે જવાબ આ પણ તમે જાતે દાખલો ગણતા આવજો બરાબર છે તો વ્યવસ્થિત સમજીને દાખલો લખી નાખો આગળ વધીએ મિત્રો દાખલા નંબર સોળ ઇન્ટિગ્રેશન ફોર એક્સ પ્લસ વન અપોન અંડર રૂટ ટુ એક્સ સ્ક્વેર પ્લસ એક્સ માઇનસ થ્રી ડી એક્સ તો હવે મેં તમને કીધેલું કે જ્યારે અંશમાં સુરેખ સમીકરણ એટલે એકઘાતવાળું સમીકરણ હોય અને છેદમાં બે એકઘાતવાળું હોય ત્યારે શું કરવાનું ગયા લેક્ચર મેં આવો દાખલો આપણે ગણેલો દાખલા નંબર સાત એ રીતે દાખલા ગણશું આપણે બરાબર તો અંશ બરાબર એ કૌંસમાં છેદનું વિકલન પ્લસ બી એ રીતે વધશું આગળ બરાબર જોજો તો અંશ એટલે ફોર એક્સ પ્લસ વન ઇઝ ઇક્વલ ટુ એ કૌંસમાં હું ડાયરેક્ટ જ છેદનું વિકલન લખી નાખું છું છેદનું વિકલન બરાબર છે વર્ગમૂળની અંદર જે પદ છે એ ધ્યાનમાં લેવાનું છે વર્ગમૂળ ધ્યાનમાં લેવાનું નથી તો આનું વિકલન કરો મિત્રો તો આનું વિકલન શું થાય ફોર એક્સ ટુ એક્સ પરનું શું થાય ફોર એક્સ કદ આગળ પ્લસ વન એક્સનું વન માઇનસ થ્રીનું ઝીરો પ્લસ બી ઓકે જોજો મિત્રો એનો અંદર ગુણાકાર કરશો ફોર એક્સ પ્લસ વન ઇઝ ઇક્વલ ટુ ફોર એ એક્સ પ્લસ એ પ્લસ બી બરાબર છે એટલે આવું સમીકરણ આવ્યું હવે શું કરવાનું સહગુણકો સરખાવવાના મિત્રો શું કરવાનું સહગુણકો સરખાવવાનું સહગુણકો સરખાવતા બંને બાજુ સહગુણકો સરખાવતા ગયા લેક્ચરમાં દાખલો ગણ્યો ને દાખલા નંબર સાત બરાબર છે તો હવે એક્સના સહગુણકો સરખાવજો પછી અચળપદ સરખાવજો તો આ બાજુ એક્સનો સહગુણક શું છે મિત્રો ફોર એ છે આ બાજુ એક્સનો સહગુણક કેટલો છે ચાર છે તો ફોર એ બરાબર ચાર તો ફોર એ ઇઝ ઇક્વલ ટુ ફોર તો તેથી એ બરાબર કેટલા આવશે વન આવશે આ એની કિંમત મળી હવે બીની કિંમત તો બીની કિંમત માટે શું કરશું આ બાજુ અચળપદ અચળપદ એટલે એક્સ સિવાયના પદો તો આ બાજુ અચળપદ શું છે એ પ્લસ બી છે આ બાજુ અચળપદ શું છે મિત્રો વન છે તો એ પ્લસ બી બરાબર વન એની કિંમત તો મિત્રો આવેલી છે વન તો વન પ્લસ બી બરાબર વન તો બી બરાબર શું આવી જશે ઝીરો વન માઇનસ વન ઝીરો તો એની કિંમત વન મળી ગઈ બીની કિંમત ઝીરો મળી ગઈ એ સીધી સેમ મૂકી દેવાની આ સમીકરણ એક આપી જો આને બરાબર છે તો તેથી શું આવ્યું તો કે ફોર એક્સ પ્લસ વન ઇઝ ઇક્વલ ટુ એની કિંમત કેટલી આવી વન તો વન ઇન્ટુ આ પદ લખું એટલે આનું આ જ પદ આવશે પ્લસ બી બીની કિંમત તો ઝીરો આવી બરાબર એટલે ટૂંકમાં આનું આ પદ આવી ગયું બરાબર તો એનું એ છે તો આ ગોઠવેલું છે મિત્રો જો છેદનું વિકલન ક્યાં ગોઠવાય છે અંશમાં પણ છેદમાં ઘાત એક હોય તો છેદનું અંશમાં ગોઠવાય જો છેદમાં ઘાત એક ના હોય તો એ ઘાતને ક્યાં લેવાની ઉપર એટલે બાજુ વિકલન ગોઠવાય તો આનું વિકલન ક્યાં ગોઠવાય છે બાજુમાં તો ફોર એક્સ સ્ક્વેર પ્લસ એટલે ફોર એક્સ પ્લસ વન બાજુમાં ગોઠવાય એટલે ઘાતમાં એકનો વધારો છેદમાં એકા તો આને આમ લખશું તો માટે ઇન્ટિગ્રેશન અને ઉપર લઈ લો ઘાતને તો ટુ એક્સ સ્ક્વેર પ્લસ એક્સ માઇનસ થ્રીની વન માઇનસ વન બાય ટુ ઘાત થઈ જશે મિત્રો કેટલી થઈ જશે માઇનસ વન બાય ટુ ઘાત આ રીતે લખું છું ઘાતને ઉપર લીધી માઇનસ વન બાય ટુ અને ઇન્ટુ ફોર એક્સ પ્લસ વન ડી એક્સ તો કોઈ પદનું વિકલન જો બાજુ ગોઠવા જતું હોય ફોર એક્સ પ્લસ વન ગોઠવાઈ જાય છે તો એ પદની ઘાતમાં એકનો વધારો છેદમાં એક ઘાત તો આની ઘાતમાં એકનો વધારો તો આની માઇનસ વન બાય ટુ ઘાત છે તો પ્લસ વન કરો તો માઇનસ વન બાય ટુ પ્લસ વન કેટલા થાય પ્લસ વન બાય ટુ આની ઘાતમાં એકનો વધારો એટલે ટુ એક્સ સ્ક્વેર પ્લસ એક્સ માઇનસ થ્રીની વન બાય ટુ ઘાત છેદમાં વન બાય ટુ પ્લસ સી તો વન બાય ટુ એ ક્યાં જશે અંશમાં એટલે બે ઉપર જશે બરાબર છે એટલે ટુ આને વર્ગમૂળમાં લખ નાખીએ બરાબર વન બાય ટુ ઘાત છે એટલે ટુ એક્સ સ્ક્વેર પ્લસ એક્સ માઇનસ થ્રી બરાબર છે અને પ્લસ સી એટલે આ તમારો ફાઇનલ જવાબ આવી જશે ખ્યાલ આવો એટલે વિકલન અહીંયા બાજુમાં ગોઠવાઈ ગયેલું છે બરાબર એટલે બાજુમાં ગોઠવાઈ ગયેલું છે સીધું જ એની ઘાતમાં એક વધારો છેદમાં એકા
आ रीते थशे मित्रों। सत्तरमो दाखलो एक्स प्लस टू अपॉन अंडर रूट एक्स स्क्वायर माइनस वन। तो आओ दाखला नंबर सेम जो सातमो दाखलो आ रीते गणेलो। दाखला नंबर सात गई काले मैं तुमने गणावेलो बराबर। तो दाखला नंबर सात मुजब आगळ वधवो। सेम आवो दाखलो छे बराबर छे। अंश बराबर एक अंश में छेद विघटन प्लस बी पछी सेपरेट भारक नाखो ले सीधी गोठवाय जशे। तो सातमो दाखलो जे मित्र जे रीते मैं तमने करायो ए रीते आगळ वधशो एटले दाखलो जवाब आवी जशे बराबर। ओके दाखला नंबर अठार जोईए। इंटीग्रेशन फाइव एक्स माइनस टू अपॉन वन प्लस टू एक्स प्लस थ्री एक्स स्क्वायर। तो अहींयाथी मित्रों मोटा मोटा दाखलाओ शुरुआत थाय छे बराबर। आज रीते आगळ वधवानुं छे। तो आ तो कई रीते नानो छो कि अहीं बी नी किंमत शुं आवी जशे जीरो आवी जशे एटला माटे ख्याल आव्यो। तो हवे अहीं आ दाखला नंबर अठार थी तेवीस जे दाखला छे बराबर ए मोटा मोटा दाखलाओ छे। तो आमां मित्रों आगळ वधीए बराबर आ ज रीते करवानुं छे। अंश बराबर एक अंशमां छेदनुं विकलन प्लस बी। तो जोईए मित्रों जोजो अंश बराबर अंश एटले फाइव एक्स माइनस टू बराबर एक अंश में छेदन विकलन ना विकलन करो जीरो टू एक्स शू थे टू आकलन सिक्स एक्स प्लस बी धीमे धीमे सात रूप आए एन अंदर गुणाकार कर नाखे फाइव एक्स माइनस टू बराबर एन अंदर गुणाकार टू ए प्लस सिक्स ए एक्स शू मित्रों सिक्स ए एक्स प्लस बी। हवे सहगुणकों सरखावाना मित्रों शू करवानुं सहगुणकों सरखावाना। तो बने बाजू एक्स सहगुणकों सरखावजो बने बाजू अचल पद सरखावजो बने बाजू सहगुणकों सरखावता एने बीनी किंमत मूकवानी मेळवानी छे मित्रों। तो आ बाजू एक्स सहगुणक केटलो छे सिक्स ए आ बाजू केटलो छे फाइव आ बाजू केटलो छे सिक्स ए અને આ બાજુ કેટલો છે ફાઈવ તો સિક્સ એ ઇઝ ઇક્વલ ટુ ફાઈવ તો એ ઇઝ ઇક્વલ ટુ કેટલા થશે મિત્રો ફાઈવ બાય સિક્સ થશે એની કિંમત મળી ગઈ આપણને। હવે અચળ પદ સરખાવજો આ બાજુ અચળ પદ શું છે ટુ એ પ્લસ બી છે અચળ પદ શું છે એક્સ સિવાયનું પદ હોય એ શું હોય અચળ પદ તો આ બાજુ અચળ પદ ટુ એ પ્લસ બી છે ટુ એ પ્લસ બી અને પેલી બાજુ અચળ પદ શું છે તો એક્સ સિવાયનું પદ માઇનસ ટુ છે શું છે माइनस टू एनी किंमत तो मेळवेली छे फाइव बाय सिक्स या में मूकी दईए टू इंटू फाइव बाय सिक्स प्लस बी बराबर माइनस टू बे तेरी है फाइव बाय थ्री थी जैसे मित्रों ख्याल आए फाइव बाय थ्री प्लस बी बराबर माइनस टू फाइव बाय थ्री पहली बार जवा माइनस फाइव बाय थ्री तो बी बराबर माइनस टू माइनस फाइव बाय थ्री आ रीते थी जैसे। तो त्रण दू छ माइनस छ ने माइनस पांच माइनस अगियार माइनस इलेवन बाय थ्री थी जैसे शू आ माइनस इलेवन बाय थ्री आ शू मिली बी किंमत लसा ली तो टूंक में बेतेरी छ छ ने पांच अगियार माइनस अगियार ना छेद में त्रण आ शू मिली बी तो यनी किंमत और बीनी किंमत बराबर आ खास जो आम आम तम ना थे मित्रों ख्याल आओ। तो ये कई रीते मिली तो अंश बराबर एक अंश में छेदन विकलन प्लस बीजो छेद विकलन भूल ना थे वन जीरो टू एक्स विकलन शू थे टू थे आकलन शू थे त्रण दू सिक्स एक्स प्लस बी पीछे बने बाजू सहगुणकों सरखाजो एट एनी बीनी किंमत मिली जैसे हम बने की किंमत से आ समीकरण में मूकजो क्या लगो तो जो आने समीकरण एक नाम आप तो समीकरण एक पर थी जोजो समीकरण एक पर थी समीकरण एक में ए ने बी की किंमत मूकी जाए एनी किंमत शू फाइव बाय सिक्स तो समीकरण लखूज जो जो मित्रों फाइव एक्स माइनस टू बराबर ए ए तो एनी किंमत शू फाइव बाय सिक्स इंटू हाउस में शू टू प्लस सिक्स एक्स प्लस बी बीनी किंमत शू माइनस इलेवन बाय थ्री आई मैं शू आई मित्रों माइनस इलेवन बाय थ्री तो माइनस इलेवन बाय थ्री तो आ तमारो अंश आई गयो छेदना विकलन स्वरूप में आई गयो सेना विकलन स्वरूप में छेदना विकलन स्वरूप में मित्रों जोजो। तो हवे जे रकम छे एमां जे अंश छे त्यां आपणे आ पर मूकी देशुं बराबर छे। तो माटे इंटीग्रेशन ज्यां अंश छे त्यां पद सीधुं ला फाइव बाय सिक्स
इंटू टू प्लस सिक्स एक्स माइनस इलेवन बाय थ्री अने छेद में पद एमनू एम वन प्लस टू एक्स प्लस थ्री एक्स स्क्वेर डीएक्स। हवे मित्रों शू करना खो सेपरेट भागाकार करना खो शू करना खो सेपरेट भागाकार बराबर तो ए प्लस बीना छेद में सी हो तो एना छेद में सी प्लस बीना छेद में सी एवं लखाय आने सेपरेट भागाकार अचल पद बार लखशू टू प्लस सिक्स एक्स अपॉन वन प्लस टू एक्स प्लस थ्री एक्स स्क्वेर डीएक्स माइनस इलेवन बाय थ्री पर बार लै लियो वन अपॉन वन प्लस टू एक्स प्लस थ्री एक्स स्क्वेर डीएक्स। दाखला की लंबाई है बाकी दाखलो का अकरो छे नहीं। हवे तो हवे मित्रों शू करशु आने नाम आप जो आई वन आने नाम आप जो आई टू ख्याल आव्यो आई वन आप अलग संकलन कर नाखे आई टू अलग संकलन कर नाखे पछी बने नी किंमत मेळवी से मूक देशु आमा बराबर आने नाम आप जो समीकरण एक ख्याल आव्यो तो आम आई वन आई टू की किंमत मेळवीने मूकी दईए बराबर जोजो कई करवुं नथी सेपरेट भागाकार करो छे बराबर है आने पहला पद नाम आप आई वन फाइव बाय सिक्स एम नाम आई वन आनु संकलन कर नाम मूक दीशू अने आने नाम शू आप दीदों आई टू एट बहुत दाखिल मोटो लगे नहीं बराबर अलग अलग संकलन कर पे जवाब मूक दीशू बराबर तो पहला पद संकलन करिए ज्या आई वन बराबर इंटीग्रेशन टू प्लस सिक्स एक्स अपॉन वन प्लस टू एक्स प्लस थ्री एक्स स्क्वेर डीएक्स। ओके तो जो मित्रों छेदन विकलन क्या गोठवा जाए अंश में जो छेदन विकलन करो टू प्लस सिक्स एक्स पर छेदनी घात पर एक है ख्याल आयो तो सीधू शू थे लॉग मोड में छेद की पदावली प्लस सी आने शू लखाए लॉग मोड में छेदनी पदावली प्लस सी वन पछी पहला शू नाम आपसू सी टू पछी बने सी वन प्लस सी टू थे एट आम शू नाम सी नाम आप दईसू फाइनल ख्याल आयो आई वन एट सी वन लिखे आई टू एना सी टू लख तो आई वन संकलन थी लॉग मोड में छेद पदावली कारण के छेद विकलन अंश में गोठवाई जाए स्वाध्याय सात पॉइंट बे सात पॉइंट त्रण दाखलाओ अपने गिणा तो छेद विकलन जो अंश में गोठवाई जात होद घात एक हो तो डायरेक्ट लॉग मोड में छेद पदावली प्लस सी वन लखाए ख्याल सी लखाए एम आई वन संकलन थी आई टू संकलन कर नाखी और आई टू बराबर इंटीग्रेशन वन अपॉन वन प्लस टू एक्स प्लस थ्री एक्स स्क्वेर डीएक्स। तो आवा दाखला अपने हम जोया तो आवा शू करशू मित्रों अंतिम पद उमरी शू करशू बात करशू तो पहला तो एक्स स्क्वेर ना सहगुणक के त्रण तो त्रण ने बार लै लो पी अंतिम पद उमरी बात करना हो बराबर तो त्रण बार लै लो वन बाय थ्री वन अपॉन पहला हूँ आ पद लखू छू एक्स स्क्वेर प्लस टू बाय थ्री एक्स प्लस वन बाय थ्री डीएक्स। ओके हवे अंतिम पद उमरी बात करना हो तो अंतिम पद मध्यम पद ना वर्ग छेद में चार गुणिया प्रथम पद मध्यम पद ना वर्ग आ वर्ग शू थे मध्यम पद ना वर्ग फोर बाय नाइन थे शू थे मित्रों फोर बाय नाइन आ खाली तमारी जाण माटे लखू छू बराबर है मध्यम पद ना वर्ग एटले फोर बाय नाइन छेद में चार गुणिया प्रथम पद चार एका चार थे चार चार उड़ी जैसे मित्रों क्यारे आव्यो फोर बाय नाइन इंटू फोर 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 उड़ी जाए वन बाय नाइन आपसे शू मित्रों आवशे वन बाय नाइन तो अंतिम पद वन बाय नाइन है उमरी बात करना नाखू तो वन बाय थ्री वन अपॉन एक्स स्क्वेर प्लस टू बाय थ्री एक्स प्लस अंतिम पद शू आयु वन बाय नाइन माइनस वन बाय नाइन और पहला अंतिम पद एमन एम प्लस वन बाय थ्री डी एक्स ख्याल आव तो अंतिम पद वन बाय नाइन उमरी शू कर नाखू बात नाखू ख्याल आव हम मित्र आगे बराबर आ दाखला अपने आग गणी गया बराबर એટલે આ પૂર્ણ વર્ગ પદાવલી થઈ ગઈ અને આ લસા લઈ જવાનો બરાબર જોઈજો ધીમે ધીમે જઈએ આ પૂર્ણ વર્ગ પદાવલી થઈ એના નામ લખી નાખીએ આ કોનો વર્ગ છે એક્સનો વચ્ચે પ્લસ છે વચ્ચે પ્લસ આ કોનો વર્ગ છે વન બાય થ્રીનો વર્ગ હવે અહીંયા લસા લઈ જો કેટલો આવશે નવ આવશે કેટલો આવશે નવ તારે ત્રણ વડે ગુણવું પડશે મિત્રો કેટલા વડે ગુણવું પડશે ત્રણ વડે લસા નવ આવશે તો અહીંયા ત્રણ વડે ગુણવું પડશે અહીંયા તો ત્રણ माइनस एक एट के थे बे आदर बापो जो मित्रों माइनस वन बाय नाइन प्लस वन बाय थ्री
लसागेलो आव्यो नौ माइनस ना माइनस आने तो कहीं गुणवू नहीं पड़े माइनस एक एम नेम आने नौ लाभ करवा माटे अहीं केटला पड़े गुणव त्रण वडे तो आने पण त्रण वडे गुणवू पड़े त्रण एका त्रण त्रण में एक देखले वडे बे टू बाय नाइन तो टू बाय नाइन अहीं लखी नाखू जोजो मित्रों आनु सादरूप शुं आव्युं प्लस टू बाय नाइन इन टू डीएक्स ख्याल आए छे टू बाय नाइन आव्युं मित्रों बराबर आने वर्गना स्वरूप में लखी नाखीए वन बाय थ्री वन अपॉन एक्स प्लस वन बाय थ्री नो वर्ग माइनस सॉरी प्लस आनु कोने वर्ग रूट टू नो वर्ग है आ को त्रण नो वर्ग इंटू डीएक्स तो आ सूत्र बनी गयु मित्रों वन अपॉन एक्स नो वर्ग प्लस ए नो वर्ग तो वन अपॉन एक्स नो वर्ग प्लस ए नो वर्ग सूत्र शू हे मित्रों वन अपॉन ए टेन इनवर्स एक्स अपॉन ए प्लस सी आ शू हे वन अपॉन ए टेन इनवर्स एक्स अपॉन ए प्लस सी तो सूत्र में किंमत मूकी है बराबर है तो वन बाय थ्री वन अपॉन ए एटले रूट टू बाय थ्री टेन इनवर्स एक्स एट एक्स प्लस वन बाय थ्री छेद में ए एटले रूट टू बाय थ्री प्लस सी टू लखना है पहला आई वन में सी में लखेलो आम शू लखना सी टू लसा लै लो अँ त्रो लसा लै लो आ त्रण क्या जाए ऊपर ए त्रण त्रण उड़ी जाए वन बाय रूट टू आवशे जोजो मित्रों वन बाय रूट टू टेन इनवर्स जो आ त्रण उड़ी गया रूट टू विधा टेन इनवर्स त्रो लसा लै लो अँ तो थ्री एक्स प्लस वन त्रो लसा उड़ी जैसे थ्री एक्स प्लस वन अंश में आशे ने छेद में शू हे रूट टू मात्र आशे त्रण तो उड़ी जैसे प्लस सी टू आ शू आई गयु आई क्यू आई गयु मित्र शू आई गयु आई टू आ आई टू आयु आ आई वन आयु आई वन आई टू बने की किंमत से मूक दियो समीकरण एक में मूक दियो मित्रों से मूक दियो समीकरण एक में एटले तमारो फाइनल जवाब मिली जैसे तो आ मित्रों से त्रण त्रण मार्कना दाखला पूछाय बराबर है त्रण थी चार मार्क दाखलो आए बराबर तो खास ध्यान रखा दाखिल फक्त लांबो है अघरो है नहीं तो समीकरण एक पर थी आय बराबर आ बधु सेना बराबर आप लख आय बराबर लख बराबर आय बराबर आय एट इंटीग्रेशन बराबर आय बराबर आय एट जवाब एम टूंक में फाइव बाय सिक्स आई वन तो आई वन की किंमत मित्रों शू आई तो लॉग मोड में वन प्लस टू एक्स प्लस थ्री एक्स स्क्वेर प्लस सी वन बराबर हूँ फाइनल एक ज बार सी लखीश बराबर प्लस सी वन प्लस सी वन प्लस सी टू बराबर शू लख सी बराबर है प्लस अँ शू सॉरी फाइव बाय सिक्स आई वन आई वन की किंमत माइनस इलेवन बाय थ्री इन टू आई टू आई टू एट लाबू है जुजो आई टू से इलेवन बाय थ्री इंटू वन बाय रूट टू तो वन बाय रूट टू है तो हूँ इलेवन बाय थ्री रूट टू लखी नाखू मित्रों इलेवन इंटू वन इलेवन थ्री रूट टू इलेवन बाय थ्री रूट टू लखी नाखू जो मित्रों इंटू टेन इनवर्स थ्री एक्स प्लस वन बाय रूट टू અને પ્લસ સી ટુ છે તો હવે સી વન પ્લસ સી ટુ એટલે ડાયરેક્ટ હું સી લખી નાખું કાઉન્સમાં લખી નાખવાનું સી બરાબર સી વન પ્લસ સી ટુ તો આ તમારો ફાઇનલ જવાબ આવી જશે મિત્રો આ આઈ બરાબર ફાઈવ બાય સિક્સ ઇન્ટુ આઈ વન આઈ વનની કિંમત મૂકી દીધી જે આવી એ માઇનસ ઇલેવન બાય થ્રી ઇન્ટુ આઈ ટુ તો ઇલેવન બાય થ્રી ઇન્ટુ આઈ ટુની કિંમત શું આવી વન બાય રૂટ ટુ ટેન ઇન્વર્સ થ્રી એક્સ પ્લસ વન બાય રૂટ ટુ પ્લસ સી વન પ્લસ સી ટુ એની કિંમત શું મૂકી દીધી સી મૂકી દીધી ખ્યાલ આવ્યો તો આ મિત્રો લાંબા દાખલા છે અઘરા દાખલા બિલકુલ છે નહીં તો જ્યારે અંશમાં એકઘાતવાળું પદ હોય છેદમાં બે ઘાતવાળું પદ હોય ત્યારે શું કરવાનું અંશ બરાબર એક અંશમાં છેદનું વિકલન પ્લસ બી કરવાનું એટલે તમને એના પરથી સહગુણકો સરખાવશો એટલે એને બીની કિંમત મળશે એને બીની કિંમત મેળવી એ આમાં મૂકી દેવાનું સમીકરણ એકમાં એટલે તમને જે અંશ આવે એના બરાબર આ પદ મૂકી દેવાનું પછી સેપરેટ ભાગાકાર કરી નાખો એકને નામ આવે આઈ વન આપી દો એકને નામ આઈ ટુ આપી દો આઈ વનનું અલગથી સંકલન કરી નાખો આઈ વનનું સંકલન કરી રીતે તો કે છેદનું વિકલન સીધું અંશમાં ગોઠવાઈ જશે લોગ વનમાં છેદની પદાવલી અને આઈ ટુનું સંકલન કરી રીતે તો એકના છેદમાં દ્વિઘાત સમીકરણ આવશે એમાં અંતિમ પદ ઉમેરીને બાદ કરી નાખો એટલે એમાં સૂત્ર બનશે આઈ વન અને આઈ ટુની કિંમત બંનેની કિંમત આમાં કહીએ સમીકરણ એકમાં એટલે તમને શું મળી જશે જવાબ મળી જશે બરાબર હવે આવો જ દાખલો છે દાખલા નંબર બાવીસ મિત્રો તો દાખલા નંબર બાવીસ છે તમારે જાતે ગણવાનો છે જો સેમ આવો દાખલો અંશમાં એક ઘાતવાળું પદ છે અને છેદમાં બે ઘાતવાળું પદ છે તો સેમ આ રીતે અંશ બરાબર એક અંશમાં છેદનું વિકલન
प्लस बी एने बी की किंमत मेड़ो एक में छेद विकलन अंश में गोठवाई जैसे अने एक में आ द्विघात समीकरण एटले के अंतिम बंद उमेरीने बात करवो पड़शे। ओके बराबर, तो आज आप अहीं सुधी राखी स्वाध्याय 7.4 आगळना जे आवा उदाहरणों होय ए तमारे गणी नाखवाना। सारू, जय श्री कृष्ण।